मुझे अपने घर के बाहर एक वीडियो डोरबेल लगवाना था, तो अमेजोन पे रिसर्च करने के बाद पता चला कि अच्छा वीडियो डोरबेल 3-4 हजार से नीचे नहीं मिलने वाला, प्लस इनका मेंटेनेंस का भी खर्चा। फिर इन्हीं के बीच में मुझे डोरवी का ये स्मार्ट वीडियो डोरबेल दिखा, जो कि सिर्फ 400 से 500 रुपए में आ जाता है। बस इसको अपने मेन गेट पे लगा देना है और इसको एक्टिवेट करने का प्रोसेस आपको इसकी मैनुअल बुक में मिल जाएगा। अब कोई भी दरवाजे पे आए तो इसको स्कैन करके आपको वीडियो कॉल कर सकता है, वो भी बिना आपकी कॉन्टैक्ट डिटेल्स शेयर किए। आंसर करने के लिए आपको घर पे रहना जरूरी नहीं, और ये पूरी तरीके से सिक्योर है और इसका मेंटेनेंस भी 0 है। भाई मेरे तो काफी पैसे बच गए, आप भी जाके ट्राई करो। ये अमेजोन पे अवेलेबल है और लिंक मैंने बायो में दे दी है।